हेलो दोस्तों, देखो कितना सारा खिलौना है। जेसीबी दो ठो है और ट्रक में इसमें तो मिट्टी भरेगा अभी ट्रक में, देखना दोस्तों। और यहाँ पर देखना, यहाँ पर अगर देखो, यहाँ पर देखो जेसीबी उड़ गया है, टायर भर गया है, ड्राइवर सब आ गया है और ये ट्रक को मिट्टी सब निकाल रहा है। देखो दोस्तों, निकालते कैसे निकाल रहा है दोस्तों। वही देखो, यहाँ पर ट्रक में कितना सारा मिट्टी है, उसको खोद खोद के निकाल रहा है, लेकिन ट्रक से निकल ही नहीं रहा है। दूसरा जेसीबी को लाना पड़ेगा सकता है। देखो जेसीबी उठ जा रहा है, करंट गाड़ी तो ही उठ जा रहा है। देखो दोस्तों, लो ट्रक गाड़ी ऊपर में चढ़ गया। इधर से फिर ऊपर से देखते हैं, कोशिश करके ट्राई मारते हैं निकलता है कि नहीं। और अब ट्रक इधर से घूम गया है, गाँव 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 गाँव, इंजन चल गया, निकल गया है इंजन। फिर इधर से जल गया है और इधर से इसका आगे का लाइटें खुल गया है। अब कैसे ठीक होगा लाइट का। चलो गाँव, इसको गिरा दिया। अब लाल जैसे भी इधर से चलेगा इसको।